बहुत देर हो गई है और सुपर गर्ल अभी तक नहीं आई। बाहर जाकर देखता हूँ। अरे ये तो हेलफायर के निशान है। ये गोस्ट राइडर का काम तो नहीं है क्या? लगता है मैं कुछ ज्यादा ही लेटे हो गया। अरे स्पाइडरमैन इतने लेट कैसे हो गए? अरे वही आज तो बड़ी मुश्किल से बचा। अरे नहीं, मेरे वेब्स तो गोस्ट राइडर की फायर से खत्म हो रहे हैं। लगता है मैं हारने वाला हूँ। इतनी आसानी से नहीं हारने वाला। इतनी आसानी से नहीं जा सकते स्पाइडरमैन। Ada tira guru agak Spider-Man.